નમસ્કાર દોસ્તો સ્વાગત છે આપ સર્વનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ ઓશન કોચિંગ ક્લાસીસ પર મિત્રો આજે આપણે ધોરણ સાતના હિન્દી વિષયની જે સ્વ અધ્યયન પોથી છે તે હિન્દી વિષયની સ્વ અધ્યયન જે આપણને પાઠ નંબર સાત આપેલો છે બઢે કહાની તેનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આપણે આ વિડીયોની અંદર જોવાના છે મિત્રો આપણી આ ચેનલ ઉપર ધોરણ સાતની જે સ્વ અધ્યયન પુથીઓ છે તે દરેકે દરેક સ્વ અધ્યયન પોથીના દરેક ભાગના દરેક વિષયના દરેક પાઠ જે છે તેમના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન જે છે તે આપણી ચેનલ ઉપર મુકાઈ ચૂક્યા છે અને આ સોલ્યુશનના વિડીયો પીડીએફનો અભ્યાસ કરવા માટેની લિંક પણ તમને નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં મળી જશે સાથે સાથે આપણા વોટ્સઅપ ગ્રુપમાં પણ જોડાઈ જજો જેથી કરીને તમારી આ જે ધોરણ સાતની દ્વિતીય સત્રાંત પરીક્ષા છે એકમ કસોટીઓ છે કે જે સ્વાધ્ય પોથીના વિડીયો અને પીડીએફ છે તેની લિંક તમને વોટ્સઅપ પર પ્રાપ્ત થતી રહે વોટ્સઅપ પર જોડાવા માટેની લિંક પણ તમને નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં મળી જશે ચાલો દોસ્તો તો શરૂ કરીએ આપણે ધોરણ સાત વિષય હિન્દી પાઠ સાત બઢી કહાની સ્વ અધ્યન પોથી સંપૂર્ણ સોલ્યુશન એમાં પ્રશ્ન નંબર એક ચિત્ર કે આધાર પર કહાની કા નિર્માણ કીજે ઓર ઉચિત શીર્ષક દીજીએ તો અહીંયા તમે જોઈ શકો છો કે સસલા અને સિંહની જે વાર્તા છે તેના આધારે અહીંયા તમે જોઈ શકો છો આપણને કેટલાક ચિત્રો આપવામાં આવેલા છે એ ચિત્ર ઉપરથી આપણે વાર્તા બનાવવાની છે તો આ જે ચિત્ર છે એના ઉપરથી વાર્તાનું શીર્ષક આપણે આપીશું ખરગોશ કી ચતુરાય અથવા તાકત સે અકલ બળી જોઈએ આપણે સરસ મજાની કહાની કિસી જંગલ માં એક સિંહ રહેતા થા वह जंगल में रोज कई जानवरों का शिकार करता था इसलिए सब जानवर भयभीत तो और चिंतित रहते थे एक दिन जंगल के पशुओं ने मिलकर सिंह से प्रार्थना की आप जंगल में शिकार के लिए ना निकले हम प्रतिदिन निश्चित समय पर एक जानवर आपके पास भेज देंगे अब निश्चित समय पर रोज एक जानवर सिंह के पास आने लगा एक दिन एक खरगोश की बारी आई उसने एक तरकीब सोची वह जानबूझकर सिंह के पास देर से पहुंचा सिंह को बहुत गुस्सा आया उसने उससे देर से आने का कारण पूछा खरगोश ने कहा महाराज रास्ते में मुझे एक दूसरा सिंह मिल गया था वह मुझे मारकर खाना चाहता था उससे जल्दी वापस लौटने का वादा कर मैं आपके पास आया हूँ जंगल में दूसरा सिंह होने की बात सुनकर सिंह आपे से बाहर हो गया और गरज कर बोला चल दिखा मुझे कहाँ है वह दूसरा सिंह मैं अभी उसका काम तमाम करता हूँ खरगोश सिंह को एक गहरे कुएं के पास ले गया और बोला महाराज इसी में छिपा है वह दृष्ट सिंह ने कुए में झाँका कुएं के पानी में उसे अपनी परछाई दिखाई दी उसी को दूसरा सिंह समझ कर वह कुएं में कूद पड़ा और डूबकर मर गया खरगोश की जान बच गई जंगल के दूसरे जानवरों ने भी राहत की सांस ली और खरगोश को धन्यवाद दिया यहाँ पर सिख मिलती है ताकत से अक्ल बड़ी होती है जो काम ताकत से न हो उसे अक्ल से करना चाहिए મિત્રો ધોરણ ત્રણથી આઠની આ જે નવી સ્વાધ્યન પોથી છે તે નવી સ્વાધ્યન પોથી દરેકે દરેક વિષયના સંપૂર્ણ સોલ્યુશનના વિડીયો અને પીડીએફ આપણી ચેનલ ઉપર મુકાઈ ચૂક્યા છે આ વિડીયો અને પીડીએફનો અભ્યાસ કરવા માટેની લિંક તમને નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સની અંદર મળી જશે તો જરૂરથી તેનો અભ્યાસ કરી લેજો સાથે સાથે આપણા વોટ્સઅપ ગ્રુપમાં પણ જોડાઈ જજો જેથી કરીને આવનારા તમામ વિડીયો અને પીડીએફની લિંક પણ તમને વોટ્સઅપ પર પ્રાપ્ત થતી રહે त्यार प्रश्न नंबर बे ढांचे पर से कहानी लिखिए अहलाक मुद्दाओं आपने ने अपेला जो एक नगर में दो स्त्रियाँ एक ही बालक के लिए दावेदार आपस में तकरार मामला न्यायालय में दोनों की बातें सुनना न्याय करना बालक के दो टुकड़े करने करके बांटने के लिए कहना एक स्त्री मौन दूसरी स्त्री का विलाप करना बच्चे को काटने के लिए ना कहना पहली स्त्री को बच्चे बच्चा देने के लिए कहा न्यायाधीश का फैसला रुती हुई स्त्री को बालक सौंपना चलो तो मुद्दा है अद्दाउर से ना कहानी है तो आ लखस मजा एक नगर में दो स्त्रियां रहती थी दोनों स्त्रियों के बीच एक ही बालक के लिए तकरार हो गई दोनों स्त्रियां उस बालक को अपना बताने लगी मामला न्यायालय में पहुंच गया न्यायाधीश ने दोनों दोनों स्त्रियों की बातें सुनी दोनों स्त्रियां अपने अपने पक्ष में दलीलें देने लगी न्यायाधीश ने सोचा कि इस मामले का निपटारा कैसे किया जाए उसने एक अनोखा फैसला सुनाया उसने कहा एक बा आ, इस बालक को दो टुकड़ों में काट दिया जाएगा और दोनों स्त्रियों को एक एक टुकड़ा दे दिया जाएगा एक स्त्री मौन हो गई जबकि दूसरी स्त्री विलाप करने लगी उसने कहा नहीं नहीं इस बालक को काटने के लिए नहीं कहा, कहा जा सकता यह मेरा बालक है और मैं इसे अपने साथ रखना चाहती हूँ न्यायाधीश ने देखा कि दूसरी स्त्री कितनी दुखी हो गई है उसने सोचा कि यह स्त्री ही असली माँ होगी उसने फैसला सुनाया इस बालक को रोती हुई स्त्री को सौंप दिया जाए इस तरह न्यायाधीश के फैसले से बालक को उसकी असली माँ के पास पहुँचा दिया गया त्यारे प्रश्न नंबर त्रन कहानी को अपने शब्द में आगे बढ़ाए जो तिलक एक घनी आबादी वाले शहर में रहता था अपने आसपास वह हमेशा स्वच्छता का आग्रह रखता था एक बात उसे रोज परेशान करती थी जब भी वह घर से बाहर निकलता रास्ते में कूड़ा कचरा और गंदगी देखकर दुखी हो जाता और सोचता कि कैसे लोगों को स्वच्छता के बारे में जागरूक करूँ एक दिन फिर उसने निश्चय कर लिया एक दिन फिर उसने निश्चय कर लिया कि वह अपने आसपास के लोगों को स्वच्छता के बारे में जागरूक करेगा उसने अपने दोस्तों और परिवार के सदस्यों से बात की और उन्हें अपने साथ जोड़ा तिलक ने एक योजना बनाई अपने उसने अपने शहर के मुख्य सड़कों और गलियों में स्वच्छता अभियान चलाने का फैसला किया उसने अपने दोस्तों और परिवार के सदस्यों के साथ मिलकर सड़कों और गलियों की सफाई शुरू की उन्होंने कूड़ा कचरा इकट्ठा किया और उसे सही स्थान पर डाला उन्होंने सड़कों और गलियों को साफ किया और उन्हें सुंदर बनाया तिलक और उसके साथियों ने लोगों को स्वच्छता के बारे में जागरूक करने के लिए पोस्ट और बैनर भी लगाए उन्होंने लोगों को समझाया कि स्वच्छता कितना स्वच्छता कितनी महत्वपूर्ण है और कैसे हम अपने आसपास के वातावरण को साफ रख सकते हैं तिलक के प्रयासों का परिणाम जल्द ही दिखने लगा लोगों ने स्वच्छता के बारे में सोचना शुरू किया और उन्हें अपने आसपास के वातावरण को साफ रखने में मदद शुरू की तिलक का स्वच्छता अभियान एक बड़ी सफलता बन गया उसने न केवल अपने शहर को साफ बनाया बल्कि उसने लोगों को स्वच्छता के बारे में जागरूक भी किया तिलक की कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि एक व्यक्ति भी बड़ा परिवर्तन ला सकता है हमें बस अपने आसपास के वातावरण के बारे में सोचना होगा और उसे साफ रखने में मदद करनी होगी प्रश्न नंबर त्रन नीचे दिए गए वाक्य से आगे बढ़कर अपने विचारों को अभिव्यक्ति देते हुए कहानी का निर्माण कीजिए बेलू भगवान ने एक दिन प्रसन्न होकर मुझे सात दिनों के लिए सारी जादू शक्ति दे दी और कहा अब सात दिनों के लिए तुम जो चाहो वो कर सकते हो फिर मैंने सोचा कि मैं क्या करूं? मैंने देखा कि दुनिया में बहुत सारी समस्याएं हैं जैसे कि गरीबी बीमारी और युद्ध मैंने सोचा कि मैं इन समस्याओं का समाधान करना चाहता हूँ पहले दिन मैंने दुनिया भर में सभी लोगों को पर्याप्त भोजन और पानी देने की शक्ति का उपयोग किया मैंने देखा कि लोग खुश और संतुष्ट हो गए हैं दूसरे दिन मैंने दुनिया भर के सभी बीमारियों को दूर करने की शक्ति का उपयोग किया मैंने देखा कि लोग स्वस्थ और खुश हो गए हैं तीसरे दिन मैंने दुनिया भर में सभी युद्धों और संघर्षों को समाप्त करने की शक्ति का उपयोग किया मैंने देखा कि लोग शांति और सौहार्द से रहते हैं चौथे दिन मैंने दुनिया भर के सभी लोगों को शिक्षा और ज्ञान देने की शक्ति का उपयोग किया मैंने देखा कि लोग ज्ञानी और समझदार हो गए हैं पाँचवें दिन मैंने दुनिया भर में सभी लोगों को समृद्धि और सुख देने की शक्ति का उपयोग किया मैंने देखा कि लोग खुश और संतुष्ट हो गए हैं छठे दिन मैंने दुनिया भर में सभी लोगों को प्रेम और स्नेह देने की शक्ति का उपयोग किया मैंने देखा कि लोग एक दूसरे से प्रेम और स्नेह से पेश आते हैं सातवें दिन मैंने दुनिया भर में सभी लोगों को भगवान की याद दिलाने की शक्ति का उपयोग किया मैंने देखा कि लोग भगवान की याद में जुड़ गए हैं और उनकी भक्ति में लीन हो गए हैं इस तरह मैंने सात दिनों में दुनिया को एक बेहतर स्थान बनाने की कोशिश की मैंने देखा कि लोग खुश संतुष्ट और भगवान की याद में जुड़ गए हैं त्यार पच्चीच बीजू एक दिन जंगल में विवेक और उसका मित्र धवल दोनों रास्ता भूल गए अंधेरा भी हो रहा था और जंगली जानवरों की डरावनी आवाजें भी आ रही थी अगर आप और आपका मित्र इस जगह होते तो क्या करते मैं और मेरा मित्र इस जगह होते तो सबसे पहले शांति से सोचते और अपने आसपास के वातावरण को देखते हम अपने आसपास उपलब्ध संसाधनों का उपयोग करके एक सुरक्षित स्थान की तलाश करते जहां हम रात बिता सकते थे हम अपने पास के पेड़ों और पत्थरों का उपयोग करके एक आश्रय बनाते जो हमें जंगली जानवरों से बचा सकता था हम अपने पास के खाने और पानी का भी ध्यान रखते ताकि हमें रात में भूख और प्यास न लगे इसके अलावा हम अपने मोबाइल फोन का उपयोग करके मदद के लिए एक कॉल करते लेकिन अगर हमारे पास नेटवर्क न होता तो हम अपने आसपास के वातावरण को देखकर और सुनकर मदद के लिए किसी भी संभावित स्रोत की तलाश करते हैं सुबह होने पर हम अपने रास्ते की तलाश शुरू करते और अगर हमें रास्ता न मिलता तो हम किसी भी गांव या शहर की ओर बढ़ते जहां हम मदद प्राप्त कर सकते थे इस तरह हम अपनी बुद्धिमत्ता और साहस का उपयोग करके जंगल में फंसने की स्थिति से निपटते ત્યાર પછી છે પ્રશ્ન નંબર ત્રણ ક નીચે દઈએ ગયે બોક્સ મેં અખબાર યા પત્રિકા મેં ચિત્ર કહાની કે ટુકડે ચિપકા કાંટ કર ચિપકાઈએ તો અહીંયા તમે જોઈ શકો છો એક જે કહાની છે તેના ચિત્ર જે છે ટુકડાઓ જે છે તે આપણે અહીંયા ચિપકાવેલા છે હવે અહીંયા એવું કહ્યું છે કે ઉપરોક્ત ચિત્ર કહાની કે આધાર પર કહાની લેખન કીજે તો જોઈએ સરસ મજાની કહાની કૌવા ઓર મુર્ગી દોનો એક ઘર મેં રહેતે કૌવા દાના લાતા થા મુરગી બી દાના લાતી થી એસા કરતે કરતે ઘર મેં બહુત દાના જમા હો ગયા एक दिन कौवे ने कहा मैं चावल लेने चाहता हूँ तू घर का दरवाज़ा बंद रखना नहीं तो कोई दाने ले जाएगा थोड़ी देर बाद एक घोड़ा आया उसने कहा मुर्गी मुर्गी दरवाजा खोल और मुझे दाना दे मुर्गी ने कहा नहीं नहीं मैं दाना नहीं दूँगी घोड़े ने कहा मुर्गी मुझे दाना दे मुझे बहुत भूख लगी है मुर्गी को दया आ गई उसने सारे दाने घोड़े को दे दिए अब वह सोचने लगी कौवा दाना मांगेगा तो मैं कहाँ से दूंगी मुर्गी बहुत घबरा गई जब कौवा दाना लेकर घर लौटा तब मुर्गी चक्की के पीछे छिप गई कौवे ने आवाज़ लगाई मुर्गी मुर्गी तू कहाँ है डर के मारे मुर्गी चुप रही एक आवाज़ भी नहीं निकली उस समय एक बिल्ली घर में आई बिल्ली ने कहा मुर्गी मुझे अपनी चक्की दे मुझे दाना पीसना है कौवे ने कहा मुर्गी तो घर में नहीं है तू अपना दाना यहीं लाकर पीस ले बिल्ली दाना ले आई और पीसने को बैठी बिल्ली ने दाना चक्की में डाला मुर्गी ने चट उसे मुंह में भर लिया बिल्ली ने और दाना चक्की में डाला मुर्गी ने उसे भी चट कर लिया बिल्ली पीसने लगी पर आटा न निकला ये देख बिल्ली बहुत दुखी हुई बिल्ली ने सारी बात कौवे को बताई कौवा भी बहुत चकित हुआ कौवा सोचने लगा दाना कहाँ होगा मुझे ढूंढते ढूंढते उसने चक्की के पीछे देखा वहाँ मुर्गी मुंह में दाना भरे बैठी थी उसका मुंह दाने से एकदम फूल गया था उसे देख कौवा हँसा ઉસે બિલ્લી બી બહુ હસી દોનો હસે તો મુર્ગી કોર કી હસી આઈ વસી ઓર મુહ કે સારા દાને નિકલ પડે ચાલો ત્યાર પછી છે પ્રશ્ન નંબર ચાર નીચે દી ગઈ યુટ્યુબ લિંક સે કહાની દેખ કર ઉસે શબ્દ મેં લીખીએ ઓર કક્ષામાં સુનાઈએ તો અહીંયા તમે જોઈ શકો છો કે આપણને એક લિંક આપવામાં આવેલી છે અહીંયા જે લિંક આપવામાં આવેલી છે એના ઉપરથી આપણે આ પ્રમાણે કહાની જે છે તે લખી શકીએ एक छोटे से गांव में एक लड़का रहता था जिसका नाम रोहन था रोहन एक अच्छा लड़का था और वह हमेशा अपने गांव के लोगों की मदद करने के लिए तैयार रहता था एक दिन रोहन के गांव में एक बड़ा संकट आया एक बड़ा तूफान आया और गांव के कई घरों को नुकसान पहुंचाया। गांव के लोगों को अपने घरों की मरम्मत करने के लिए पैसों की जरूरत थी लेकिन उन्हें पैसे नहीं मिल रहे थे रोहन ने देखा कि उसके गाँव के लोगों को कितनी मुश्किल हो रही है तो उसने सोचा कि वह कुछ करना चाहता है रोहन ने अपने दोस्तों के साथ मिलकर एक योजना बनाई उन्होंने गांव के लोगों से पैसा इकट्ठा करने का फैसला किया रोहन और उसके दोस्तों ने गांव के लोगों से पैसा इकट्ठा कर करने के लिए एक अभियान चलाया उन्होंने गांव के लोगों को समझाया कि पैसा इकट्ठा करने से वे अपने घरों की मरम्मत कर सकते हैं रोहन और उसके दोस्तों की मेहनत रंग लाई गाँव के लोगों ने पैसा इकट्ठा करने में मदद की और जल्द ही उसके उन्हें पर्याप्त पैसे मिल गए गांव के लोगों ने अपने घरों की मरम्मत की और गांव फिर सुंदर और सुरक्षित हो गया रोहन की मदद से गांव के लोगों को बहुत फायदा हुआ उन्होंने रोहन को धन्यवाद दिया और उसकी प्रशंसा की रोहन ने साबित किया कि एक छोटा लड़का भी बहुत काम कर सकता है त्यार बच्चे प्रश्न नंबर पाँच नीचे दिए गए सुपर हीरो में से आपका फेवरेट सुपर हीरो कौन सा है वह बताए और उनका एक प्रसंग लिखिए ચાલો તો અહીંયા તમે જોઈ શકો છો કે નવ જેટલા સુપર હિરો આપણને આપવામાં આવેલા છે તો એમાંથી આપણે જોઈએ શક્તિમાન કા એક જીવન પ્રસંગ પંડિત ગંગાધર વિદ્યાધર માયાધર ઓમકારનાથ શાસ્ત્રી એક સાધારણ પત્રકાર થે લેકિન લેકિન ઉકે જીવન મેં એક બડા બદલાવ તબ આયા જબે શક્તિમાન કી શક્તિયા પ્રાપ્ત હોય शक्तिमान की शक्तियां प्राप्त करने के बाद पंडित गंगाधर ने अपने जीवन को एक नए उद्देश्य के साथ जीना शुरू किया उन्होंने अपनी शक्तियों का उपयोग करके अपराधियों के खिलाफ लड़ना शुरू किया और लोगों की मदद करने लगे एक दिन शक्तिमान को एक बड़े अपराधी के बारे में पता चला जो शहर में आतंक मचा रहा था शक्तिमान ने उसे अपराधियों को पकड़ने का फैसला किया और उसके खिलाफ लड़ने लगा शक्तिमान की शक्तियों के सामने अपराधी टिक नहीं पाया और जल्द ही उसे हार माननी पड़ी शक्तिमान ने उस अपराधी को पुलिस के हवाले कर दिया और शहर को सुरक्षित बनाने में मदद की इस घटना ने शक्तिमान को एक सच्चे सुपर हीरो के रूप में स्थापित किया और लोगों ने उसे अपना हीरो मानना शुरू किया शक्तिमान ने अपनी शक्तियों का उपयोग करके लोगों की मदद करना जारी रखा और शहर को सुरक्षित बनाने में मदद की शक्तिमान की कहानी हमें सिखाती है कि हमारी शक्तियाँ और क्षमताओं को उपयोग करना चाहिए और दूसरों की मदद करनी चाहिए शक्तिमान की कहानी हमें यह भी सिखाती है कि हमें जीवन में एक उद्देश्य के साथ जीना चाहिए और दूसरों की मदद करने के लिए हमेशा तैयार रहना चाहिए प्रश्न नंबर छः निम्नलिखित शब्दों के अर्थ लिख कर वाक्य में प्रयोग कीजिए अपेक्षा तो यू अर्थ आशा ने वाक्य प्रमाणे बनी सके मुझे आपस मुझे आपसे यही अपेक्षा थी ઉપેક્ષા તો ધ્યાન ન દેના વાક્ય બનશે ઉસ્થેક્ષા કી તો મિત્રો અહીંયા આપણે આજે હિન્દી વિષયની સ્વ અધ્યયન પોથી જે છે તેનો આ પાઠ આપણે પૂર્ણ કરીએ છીએ ફરી મળીશું મિત્રો આપણે ધોરણ સાતની હિન્દી વિષયની સ્વઅધ્યયન પોથીના એક નવા પાઠના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે મિત્રો આપણી આ ચેનલ ઉપર ધોરણ સાતની હિન્દી સહિતની દરેકે દરેક વિષયની જે સ્વઅધ્યયન પો છે તેના વિડીયો અને પીડીએફ મુકાઈ ચૂક્યા છે તો જરૂરથી આ વિડીયોને પીડીએફનો અભ્યાસ કરી લેજો અને સાથે સાથે લાઇક અને શેર કરવાનું ભૂલશો નહીં